हेलो फ्रेंड, आप देख रहे हैं गुड ऑक लर्निंग। आज मैं दिखाऊंगा टीवी का एक फॉल्ट रिपेयर। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए पहले देख लेते हैं टीवी का क्या फॉल्ट हुआ है। तो देखा फ्रेंड, टीवी का फॉल्ट क्या फॉल्ट हुआ है। डिस्प्ले ठीक से नहीं आ रहा है और डिस्प्ले का दोनों साइड थोड़ा सा काला हो गया। तो फ्रेंड, टीवी का यही प्रॉब्लम हुआ है। तो फ्रेंड, आज इस वीडियो में दिखाऊंगा यही फॉल्ट हुआ तो कैसे रिपेयर करें। तो चलिए देख लेते हैं ये कौन सेक्शन से और कहाँ से फॉल्ट हुआ है। तो फ्रेंड, सर्किट बाहर निकालते ही दो फूले हुई कैपेसिटर नज़र में आई। तो आप देख सकते हैं ये दो कैपेसिटर जो फूले हुई जल गए और कैपेसिटर का ऊपर हिस्सा टूट गई थोड़ा सा। तो आप देख सकते हैं ये कैपेसिटर देख के तो पता चल गया ये दोनों कैपेसिटर खराब है। तो फ्रेंड, कैपेसिटर कभी कभी नहीं टूट भी गया तो फिर भी ऐसा कंडीशन में कैपेसिटर ख़राब हो सकता है। तो कैसे इसको पता करें? तो ऐसा पता करने के लिए आपको वोल्टेज चेक करना है। वोल्टेज चेक करने से आपको पता चलेगा कैपेसिटर ख़राब हो सकता है और हुआ क्या नहीं। और ये है ख़राब हुआ कैपेसिटर। तो फ्रेंड, आप देख सकते हैं वोल्टेज एक्यूरेट नहीं दिखा रहा है। कभी 60, 70, 50, 100, 108 का भी वोल्टेज फिक्स्ड नहीं होता है। एक कंडेंसर ख़राब होने से, एक कैपेसिटर की वजह से ऐसा हुआ। तो आप देख सकते हैं यहाँ का वोल्टेज भी ज़्यादा कम बेशी हो रहा है।
तो ऐसा प्रॉब्लम होता है कैपेसिटर ख़राब होने से। तो फ्रेंड, वोल्टेज चेक करने से ऐसा देखने मिलेगा तो आपको समझना होगा कैपेसिटर ख़राब होने से ऐसा प्रॉब्लम होता है, तो कैपेसिटर चेंज करना ज़रूरत है तब। तो अब मैं कैपेसिटर चेंज करके वोल्टेज चेक करके दिखाऊंगा वोल्टेज ठीक हुआ क्या नहीं। तो फ्रेंड, यहाँ पर जो दो कैपेसिटर ख़राब हो गया वो कैपेसिटर मैंने नया लगाया। अब मैं आपको वोल्टेज चेक करके दिखाऊंगा क्या कंडीशन है, वोल्टेज ठीक हुआ क्या नहीं। तो चलिए देखते हैं। तो फ्रेंड, आप देख सकते हैं यहाँ का सप्लाई वोल्टेज बिल्कुल फिक्स्ड हो गया, 117 वोल्टेज दिखा रहा है, कभी कम बेशी नहीं हो रहा है, बिल्कुल ठीक हो गया, आप देख सकते हैं। तो इससे आपको ऐसा कंडीशन हुआ तो आपको समझना होगा बिल्कुल ठीक हो गया सप्लाई वोल्टेज अभी। तब देख सकते हैं यहाँ का सप्लाई वोल्टेज भी ठीक है। तो टीवी फिर से एक बार ऑन करके देखेंगे टीवी ठीक हुआ क्या नहीं। तो चलिए देख लेते हैं।
तो आप देख सकते हैं टीवी ऑन हो गया, बिल्कुल ठीक हो गया। थैंक यू दोस्तों मेरा वीडियो देखने के लिए, और अच्छे लगे तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इस तरह वीडियो मैं हर तरह लाता रहता हूँ।